वेलकम बैक टू माय चैनल। आप लोग कैसे हैं? आई होप आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो अभी दोपहर का टाइम है और चीकू की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, सर्दी जुकाम खांसी से परेशान है। तो अभी हम जा रहे हैं उसके लिए कुछ दवाई लेने, जो जड़ी बूटी वाला, जैसे आप घरेलू नुस्खा वाला जो जानते हैं, उसी चीज़ का मैं जा रही हूँ लेने। कि वो अंग्रेज़ी दवा तो खाता नहीं है, इसलिए मैं उसको इसी चीज़ का सेवन करूँ तो उसका तबीयत ठीक हो जाएगा। लोग आ गए जीआईसी फील्ड में। ये जीआईसी का फील्ड है। लोग आ गए जीआईसी फील्ड में। ये जीआईसी का फील्ड है। चलो बेटा इधर से चलो। चलो तुम्हारा दवाई ले ले यहाँ से, एकदम उधर चलिएगा। हाँ, पता करना होगा। फिलहाल अभी तो इतना ही पता है कि यहीं पे मिलता है ये चीज़। हर जगह मिलबो ना करला। इनके पकड़ ला। इसको छोड़ दीजिए यहीं पे, यहीं रहो बेटा। यही वो पत्ता है, जल्दी मिलता नहीं है। जिस पास से मैं दिखा रही हूँ उसको। ये कांटा है। ये देखिए, इसका पेड़ इतना मोटा मोटा होता है, इसमें कांटा होता है। बहुत अच्छी चीज़ है ये दवा के लिए। न जी, आपको अब तो दिख ही नहीं रहा, अंधेरा दिख रहा है। इस पत्ते का नाम कौन कौन जानता है? मतलब हर जगह अलग अलग सब लोग जानते हैं। ये किस चीज़ का पेड़ है? हम लोग तो जानते हैं कि सिंदूरे का पेड़ है, जो बच्चों के लिए दवा के काम आता है। दवाई किसको लगेगा? अच्छा, चीकू को नहीं लगेगा, मम्मी को लगेगा। क्या मम्मी का तबीयत खराब है क्या? अच्छा बाबू, इसका पेड़ इतना बड़ा बड़ा होता है। मत जाओ बेटा उधर। ले चुके हैं, पत्ती तोड़ लिए। और ये पत्ती कहाँ पे है? ये जीआईसी के फील्ड के सामने है। जो हमारे आसपास के लोग हैं उनको पता चल जाएगा। चलो चलो अंदर चलो। ओ छिटकिनी लगाने के लिए है। चलो चलो चलो। हाँ हाँ टूट गया, चलो। चलो दवाई लाए हैं। तो हेलो फ्रेंड्स, हम दवा लेके इसका आ गए हैं, जो मैं आप लोग को दिखाती हूँ। ये देखिए, ये पत्ती है जो मैं आप लोग को जहाँ लेने गई थी पेड़ में दिखाई थी। तो इसके लगाने से बच्चे का सर्दी खांसी जुकाम बहुत जल्द ठीक होता है, बहुत जल्द आराम मिलता है। तो आइए, मैं आप लोग वीडियो बने रहिए। फिर आइए मैं आप लोग को दिखाती हूँ मैं इसे कैसे लगाती हूँ अपने बाबू को। ये है मेरा बाबू, जो देख सकते हैं आप लोग। इसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, सर्दी जुकाम खांसी उल्टी बहुत ज़्यादा दिक्कत है। तो रात भर का सोया नहीं है। तो अभी मैं चल रही हूँ इसको लगाने। तो मैं दिखाती हूँ आप लोग को कैसे लगाती हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए, हम पत्ती को गर्म कर रहे हैं। इसको गर्म करके इसका रस निचोड़ के निकालेंगे। तो गरम करने से ये होता है ना कि थोड़ा सा पत्ती भी गर्म हो जाती है, नरम हो जाती है और रस आसानी से निकल सकता है, निकल जाता है। हाँ बेटा, कौन कह रहा है बिल्कुल प्यार नहीं करते तुमसे? तो
आप दो तरीके से इसे लगा सकते हैं अपने बच्चों को। बहुत बेटा, तो एक तो आप तेल में मिला के लगा सकते हैं। सरसों का तेल आप गर्म कर लीजिए, अजवाइन, लहसुन ये सब चीज़ें डाल के पका लीजिए, फिर उस तेल में पत्ती का रस डाल दीजिए, मिला के बच्चे को मालिश कीजिए तो अच्छा है। या तो फिर वल्ली मतलब बस ये पत्ती का रस ही से आप मालिश कीजिए तो भी फ़ायदा करेगा। लेकिन हाँ, इस बहुत फ़ायदा करता है। हमारा बेटा हमेशा इससे सही होता है, क्योंकि ये साहब तो दवा पीते नहीं हैं, परेशान रखते हैं। तो हमको भी एक लोग बताएं कि इसी पत्ती का अपने बच्चे का मालिश कीजिए तो आपका बच्चा ठीक हो जाएगा जल्दी। चोट लग जाएगा बेटा। खांसी के लिए, जुकाम के लिए तो बहुत ही फ़ायदा है, जितना आप सोच नहीं सकते उससे कहीं ज़्यादा। इस पत्ते के बारे में बहुत कम ही लोग जानते हैं, जो जानते हैं उनके लिए अच्छा है। हम सारा पत्ती गर्म कर लिए हैं। अब आप लोग देखिए हम इसका रस कैसे निकालते हैं। इसको ऐसे से करके, थोड़ा सा गर्म रहता है, हाथ भी जल जाता है, पर क्या करें, अपने बच्चे के लिए तो कुछ तो करना होगा ना। जिसके बच्चे दवा पीते वो तो अच्छा है भाई, दवा पिला दी झंझट खत्म। वैसे मोड़ के जिस तरह से निकालना चाहिए वैसे कर सकते हैं। मेरा हाथ नहीं खाली है क्योंकि वीडियो शूट कर रहे थे, हाथ से किसी तरह से निकाल रहे हैं। आप लोग को बताना ज़रूरी है क्योंकि बहुत लोग अपने बच्चे को लेके इस बीमारी से परेशान रहते हैं। तो हमने सोचा कि चलो क्यों ना, बच्चे का तो हम कर ही रहे हैं और लोगों को भी जानकारी दे दें। क्या पता मेरी जानकारी से कितने बच्चे की तबीयत ठीक हो जाए, कितने बच्चे की माँ की दुआ हमको लगे। तो आप लोग से भी कहेंगे कि अगर ये पत्ता आप लोग को, ये जंगली पत्ता है और इसके यहाँ हमारे यहाँ सब लोग बोलते हैं कि सिंदूरेक पत्ता है। ये सिंदूरेक पत्ता, इसको पिलाया भी जाता है बच्चों, जो बच्चे को निमोनिया हो जाता है, बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। देखिए कितना रस निकल रहा है इसमें से। इसको हल्का सा गुनगुना कर लेंगे पूरे तेल को, और आप लोग चाहें तो बस ओनली इसका रस भी निकाल के अलग प्लेट में बच्चे को मालिश कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मेरा कटोरी देखिए इतना सारा हो गया तेल, बहुत पत्ती, इसमें रस बहुत रहता है, गर्म करने से अच्छे से निकल जाता है। तो हम अपने बाबू कभी पिलाया नहीं है, फिर भी हाँ हमेशा थोड़ा सा भी सर्दी जुकाम हुआ, इतना भी दिक्कत हो जाता है, इतना भी दिक्कत ठंडी में हुआ था मेरे बेटे को, इसी पत्ती से उसका मालिश किए थे। 1-2 दिन लगता है, 2 दिन में बच्चा एकदम चंगा हो जाता है। यहाँ पे हम हल्का से इसको गुनगुना कर लेंगे, गुनगुना रहेगा तो ठीक है। हल्का सा करेंगे धीमी आंच पे, नहीं तो ये जो पत्ती का रस है पानी की तरह, तो तेल से अलग मतलब भाप बन के उड़ने लगेगा। देख नहीं रहे आप लोग, इसे हल्का सा गुनगुना करेंगे। उधर देखो, देखो कबूतर उड़ के गई सब। हाँ ना, बाय कर दो, बाय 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 बाय। आप लोग भी अपना ख्याल रखिए, आप लोग भी अपना ख्याल रखिए, खिलाइए। हाँ साले, बहुत गंदी बात। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे। हाँ बाय बाय बोल दो, बाय बाय, किस्ती दे दो हाथ से। हाँ आई लव यू बोल दो, आई लव यू बोल दो, आई लव यू।